अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर न्यू वीडियो। सो आज की वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होगी क्योंकि आज वो चीज आ चुकी है जिसका मुझे भी बेहद इंतजार था और आप लोगों को भी। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन पर क्लिक कर दें ताकि आपको हमारी हर नई आने वाली लेटेस्ट वीडियो पर वक्त मिल सके। सो इसमें साथ साथ आपको बताता चलूं तो मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा गिफ्ट समझा जाता है मेरे ख्याल में ये मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा गिफ्ट है और ये मुझे जिसने गिफ्ट किया है वो मेरे एक छोटे भाई और एक बड़े भाई। खैर बड़े भाई तो साथ बैठे हुए हैं, कुछ कहना चाहते हैं आप? सर यार मैं आपको बताऊं कि यार हम लोग जो है ना आज बॉयल लिंक का माइक परचेज करके तो आज में जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा भाई की वीडियो पहले भी ये कुछ वीडियो में कुछ गिनती की होगी वीडियो जिसमें ये माइक लगा के वीडियो बनाते हैं। तो कुछ ऐसी वीडियो ज्यादातर जिसके ऊपर माइक नहीं लगा हुआ था तो काफी लोगों को ये वॉइस का इशू बनना था कि भाई आपकी वॉइस क्लियर नहीं आती तो हम गाड़ी आपका रिव्यू कैसे देखें। तो जो पहले वाला माइक था वो तो हम लोग एक शोरूम पे जाते थे, उनका माइक था तो खैर उन्होंने अपना वापस ले लिया था। जब भी हम वहाँ पे जाते थे तो वहाँ पे जो गाड़ी का बस वो रिव्यू जब करने लगते थे उस टाइम हम माइक लेते थे, उसके बाद वापस दे देते थे। तो अभी जो है ना इन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों का सपोर्ट और आप लोगों का प्यार देख के जो है ना हमने भी इनको यही कहा कि भाई आप अपना माइक जो है ना परचेज कर लें ताकि आपको किसी का मोहताज ना होना पड़े। जैसे कि आपको पता है कि यार ऑलरेडी पहले भी ये भाई किए हुए हैं दुबई में। तो भाई मैं आपको सच और रियल की बात बताऊं तो जब ये दुबई में जाने लगे थे ना वीजे पे है वीजे के तो काफी वो जो खर्चा था वो बिल्कुल अलग था, बिल्कुल ही अलग था। और जब इन्होंने जो यहाँ से टिकट करवाई थी ना बड़े भाई ने करवाई थी तकरीबन यहाँ से इंटरनेशनल एयरपोर्ट से इस्लामाबाद से, तो वो इन्होंने करवाई थी पता नहीं आई थिंक 40-45 हाँ 40 मतलब 40 से 50 हज़ार की वो टिकट थी। उसके अलावा भाई तो ये सीन ये हुआ था इनके साथ कि रात को इनकी टिकट जानी थी और सुबह हम लोग गए थे, हम लोग से टाइम आगे पीछे हो गया था। खैर मेन आपको बात बताता हूँ, आप लोग समझोगे कि भाई ये वीज़ों के रिलेटेड किधर चला गया। ये मैं आपको मेन बात बताने जा रहा हूँ कि भाई उस दिन इनकी जो ना वो टिकट कैंसिल हो गया था। तो उस दिन हम टिकट उधर गए थे एयरपोर्ट पे, तो उसी दिन ही फिर हमें ऐसा हुआ है कि जब टिकट इनका कैंसिल हो गया फिर हमने टिकट देके इनको उधर जाना तो था ही ना वीज़ा काम के लिए। वैसे काम के सिलसिले में गए थे लेकिन लगवाया विजिट ही था। तो वहाँ पे सीन ये हुआ था कि उसी टाइम एयरपोर्ट पे हम लोगों ने तकरीबन 25 से 30 हज़ार बल्कि हाफ पेमेंट हम लोगों ने फिर दोबारा दे के दोबारा इसका टिकट दिया था। तो ये छोटे मोटे मतलब कि यार वो बाहर जाने वाले खर्चों से तो बेस्ट है ना कि मैंने इनको यही मशवरा दिया है कि आप ये चीज़ दे लें ताकि आप अपना जो ना अपना काम करें, किसी का मोहताज ना रहे। तो अपना इंशाल्लाह आप स्टेप बाय स्टेप जैसे गाड़ी की वीडियो बना रहे तो आपके लोग जो आपके व्यूअर है वो देख रहे हैं तो इंशाल्लाह आप कामयाब भी जल्दी हो जाएंगे। तो अभी हम लोग इसकी लिंक बॉयल लिंक माइक की जो है वो ओपनिंग भी करेंगे, वो भी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे जो भाई देखना चाहते हैं न्यू क्रिएटर वगैरह, और बाकी आपको भाई कुछ बताएंगे। मैंने क्या बताना है यार, जस्ट इसकी जो है अभी हम लोग ओपनिंग करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। आपको बताता चलूं तो यार आप लोगों ने अब जो है फुल सपोर्ट करनी है क्योंकि मैंने अब जो है ठान लिया है कि मैं जो है अभी जॉब शॉप नहीं कर रहा, वरना मेरे बड़े भाई जो है ना जॉब मुझे लगवाए थे वहां पर मेरी जो है 60,000 तनख्वाह थी। बट मैंने कहा यार मुझे जो है ना सिर्फ 2 माह चाहिए, मैं जो है इसको कुछ ना कुछ करके दिखाऊंगा आपको। खैर अब मैंने इसकी अनबॉक्सिंग अच्छा वो भी बात बताएं जो कि आपने पैसे भी तक किसी को दिए नहीं है तो उनका क्या अच्छा आपको बताता चलूं तो यार छोटे भाई जो है वो अभी गए हुए हैं कहीं पे, अगर आपने उनके चैनल पर देखना है उन्होंने ये जो है परचेज करते हुए व्लॉग बनाया था बट मैं थोड़ा सा जो है बिजी था इसलिए। तो आप जो है पोमा भाई के चैनल पर भी जाके देख सकते हैं, बाकी नबील व्लॉगर के नाम से भाई का चैनल है वो भी आप यार मेन बात बताओ ना वो तो विजिट कर लेंगे। और यार मेरे पास पैसे ही नहीं है, मैं किधर से दूंगा? मेरे पास कसम अल्लाह की ये जो है आया है तकरीबन 22 से 24 30 कम और 25 प्लस है। हाँ 25 मतलब 26-27-28 हज़ार का ये जो है आया है बॉयल लिंक माइक, बट मेरे इसमें 1 रुपया नहीं है मेरा। अब मानो या ना मानो मेरा 1 रुपया नहीं। और आप लोग समझ रहे होंगे कि भाई ये जो है ना ये छोटा मोटा ये क्या, बल्कि ये मैं आपको अभी जाके दिखाऊंगा, ले उन्हीं को पता होगा जो इस चीज को जो है। वैसे तो ये देखने में एक छोटा सा बॉक्स है और नॉर्मल सा माइक लगता है बट इसकी डिमांड ज्यादा है। डिमांड को छोड़े मजे की बात बताऊं ना, जो कि आप कह रहे थे कि आपके साथ बात है जो हमारे साथ किया आपने कि जब मेरा चैनल मोनेटाइज जब चैनल मोनेटाइज हो जाएगा तो सबसे पहले इनकम मैसेज जो है ना इनके पैसे थोड़े साइड पे लगाने हैं। खैर वीडियो बहुत ज्यादा लंबी हो जाएगी, अब आपकी रिक्वेस्ट मेरी रिक्वेस्ट है सॉरी आप जो है ना मेरी थोड़ी सपोर्ट कर दे। आप बिल्कुल अभी जो है ना मैं भी रिक्वेस्ट ये करता हूँ कि भाई का भी फुल सपोर्ट करें क्योंकि अभी इनको जो बड़े भाई ने ये टारगेट दिया हुआ है कि जस्ट
इनका ये नौकरी भी नहीं कर रहे, कुछ चीज भी नहीं कर रहे। बड़े भाई ने ये कहा सिर्फ और सिर्फ 2 महीने है, हमारे से खा पी लो, उसके बाद फिर आप जो है ना कट हो जाओगे हमारे से। बस फिर इंशाल्लाह जो है ना 2 महीने से पहले ही मैं जो अपना रिजल्ट जो है ना, और वो आप लोगों ने अपनी सपोर्ट करके भाई की सपोर्ट करनी है आप लोगों ने, तो फिर इंशाल्लाह ये देखना 2 महीने से पहले हो जाएंगे। चले अभी इसकी जो ना ओपनिंग करते हैं। अब वक्त आ चुका है इसका अनबॉक्सिंग करने का। पर सबसे पहले आप लोगों को बताते चलूँ तो यहाँ पर आप लोगों को नजर आ रहा होगा कि 1 से 2 साल की इसकी जो है वारंटी दी जाती है, और साथ साथ यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलता है। यहाँ पर अब हम लोग जो है इसको ओपन भी करेंगे और देखेंगे कि बॉक्स में क्या रियली में ये ऐसा ही देखने को नजर आएगा। साथ साथ आपको बताते चलूँ तो यहाँ पर आपको मेड फॉर आईफोन के लिए भी बनाया गया, और इसमें आपको जो है काफ़ी ज़्यादा जो है वायरलेस दिए जाते हैं। आपको इसके इस डब्बा तो आपको काफ़ी ज़्यादा जो है बेसिक सही दिया जाता है, बट इसके रियर साइड पे आपको ये कुछ दिए जाते हैं लाइक दिस। यहाँ से इसका जो है 100 मीटर की ये जो है कवरिंग करता है, और साथ साथ इसकी HD आवाज़ है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर आप लोगों को इसकी जो है पिन भी दी जाती हैं। अब बिना टाइम इसके टाइम आ चुके इसकी ओपनिंग करने का, तो सबसे पहले तो आप लोग इसको जो है यहाँ पर आप लोगों को जो है ना पिक्चरें वगैरह बनी हुई नजर आती हैं, बट वो मैं जो है ना आगे कवर करूँगा। सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इसको कर लेते हैं ओपन, और ये कुछ इस तरह जो है ओपन हो चुका है। बट यार हमने तो एक माइक को ऑफर किया था, बट यहाँ पर आपको जो है 2 जो है ना बॉक्स दिए जाते हैं। खैर देखते हैं इसमें है क्या क्या। अभी इसको सबसे पहले ये छोटा बॉक्स निकाल लेते हैं। यार इसमें तो मुझे लगता है नहीं होगा माइक, बट खैर ओ माय गॉड, इसमें इसकी जो है चार्जिंग दी जाती है, जो कि आप लोग देख ही सकते हैं। सबसे पहले चार्जिंग आ जाती है, और इसके साथ साथ ओ माय गॉड ये इसका जो है बोया का यहाँ पर आप लोगों को बैच भी लगा हुआ नजर आता है, जो कि आप लोग देख ही सकते हैं। और ये इसलिए दिया जाता है ताकि आप अपने जो है बॉक्स को, पावर बैंक को कवरिंग के साथ ले चलें। खैर इसके अंदर क्या दिया जाता है, ओ ये क्या चीज़ है यार। खैर इसको साइड पे रखते हैं, और तो इसमें कुछ भी नहीं है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। खैर इसके साथ साथ अगर आगे देखा जाए तो ये इसका पावर बैंक है, ओ माय गॉड, जो कि काफ़ी ही ज़्यादा जो है स्टाइलिश है। इसमें साथ साथ इसका बॉक्स काफ़ी ज़्यादा जो है खाली ही खाली है। खैर ये जो है अभी हम लोगों ने जो है इसको थोड़ी देर पहले भी ओपन किया था, बट यहाँ पर आप लोगों को इसके अंदर पैकिंग में नज़र आता है। इसके साथ साथ और देख लेते हैं इसमें क्या दिया जाता है। नीचे की तरफ आपको इसका कार्ड वगैरह, और इसकी कॉपी में आपको इसके कुछ जो है दिए जाते हैं लाइक दिस। इसको आप लोग ऐसे यूज़ करेंगे, जो कि आप लोग देख सकते हैं लेफ्ट राइट दोनों साइडों पे हैं। ये जो है किसी नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे डिटेल से। और यहाँ पर आप लोगों को कुछ जो है ना दिया जाता है। खैर ये तो फजूल ही है, बट सबसे पहले ये बॉक्स वाकई में ही ऐसा देखने को नज़र आ रहा है, जो कि आप लोग देख ही सकते हैं काफ़ी ज़्यादा जो है स्टाइलिश है। और इसके ऊपर आपको जो है ये शीशे की तरफ जो है इसके ऊपर शीशे की फिलिंग हुई नजर आती है, और इसकी लेफ्ट राइट साइडें काफ़ी ज़्यादा जो है स्टाइलिश हैं। इसमें साथ साथ रियर साइड पे भी आपको बोया लिखा हुआ नज़र आ जाता है, जो कि आप लोगों को प्रिंटेड नज़र आता है। साथ साथ यहाँ पर आपको स्कैनर भी दिया जाता है। बट इसके साथ ही साथ आप लोग ये देख रहे होंगे 1 2 3 4 ये क्या चीज़ है। बट इसका आपको मज़े का फीचर बताऊं तो जब आप लोग इसको ज़मीन पे रखेंगे, इसको आप लोग कुछ इस तरह भी करते हैं तो इस पे खराश आएगी, ना कि इस पे बिल्कुल भी नहीं आ सकती, क्योंकि इसके ऊपर आप जैसे चेयर होती है वैसा इसको बनाया गया है। खैर इसके साथ साथ आप लोगों को यहाँ पर इसको ओपन करने के लिए बटन दिया जाता है। ये इसलिए कवरिंग के साथ दिया गया है, ना अल्लाह ना करे आपसे कहीं ये पावर बैंक नीचे गिर गया है तो ये बिल्कुल भी स्पीकर को खराश ना आए, ये इसलिए कवर कर दिया गया है। जब आप लोग इसको ऐसे प्रेस करते हैं लाइक दिस, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये इसका पावर बैंक है, जो कि आपकी चार्जिंग को सिस्टम ऑफर कर रहा है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। इसमें चार्जिंग कितनी है, टोटल आपको जो है 4 लाइट्स दी जाती हैं। अभी इसकी बैटरी जो है मैक्सिमम सारी की सारी फुल है, तो इसलिए ये जो है 4 ऑन कर रहा है। जब ये कम होंगी तो लगभग ये जो है 1 2 3 करके कम होती जाएंगी। खैर अब हम लोग इसको ओपन करते हैं तो ये कुछ आपको लुक ऑफर करता है। ओ माय गॉड, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जैसा यहाँ पर देखने को नज़र आता है सेम वही चीज़ है, जो कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ से भी और यहाँ से भी। यहाँ पर हम लोग देखते हैं इसकी वॉइस कैसी है और ये क्या क्या काम करता है। सबसे पहले ये आपको दिया जाता है, ये मैं आगे कवर करूंगा इसको लगाकर भी। इसमें साथ साथ यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर आप लोगों को बोया का वायरलेस माइक अब ओपन हो चुका है। बट इसके साथ साथ ये काफ़ी ज़्यादा जो है डिफरेंट और स्टाइलिश है। जहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इसमें आप लोगों ने अगर इसको एंड्रॉयड में लगाना है तो आप लोग ये यूज़ कर सकते हैं। अगर आप लोगों ने कैमरे में लगाना है तो आप लोग ये भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप लोगों ने किसी सी टाइप मोबाइल को जैसे एंड्रॉयड, इन्फिनिक्स, हॉट 12 प्ले, ये वो इस तरह के जो मोबाइल होते हैं उनमें आपका ये लगता है। खैर इसमें साथ साथ आपको 2 माइक दिए जाते हैं जो कि आप लोग देख सकते हैं। ये भी काफ़ी ज़्यादा है डिफरेंट और स्टाइलिश से दिए जाते हैं। इसके साथ साथ 2 बटन दिए गए हैं, यहाँ से आप लोग इनको पावर ऑफ कर सकते हैं। खैर
अब सबसे पहले इसको ट्राई करने से पहले मैं आपको बता दूं कि इसमें ये कैसे लगता है। यहाँ पर जब आप लोगों ने इसको आईफोन से हटाकर कैमरे में लगाना है तो लाइक दिस आप लोगों को यहाँ पर जो है येलो कलर का एक दिया गया है बटन, आप लोगों ने इसको ऐसे प्रेस करना है और इसको जो है ऊपर वाली साइड पे थोड़ा सा जोर से करना है तो ये कुछ इस तरह जो है निकल आता है। अगर आप लोगों ने इसको वापस रखना है तो यहाँ पर आप लोगों को पावर बैंक स्टाइल से दिए जाते हैं लाइक दिस। मैंने अब ये उठाना है, मैं इसको यहाँ पर रखूँगा, ये जो है ऑटोमेटिकली यहाँ पर प्रेस हो चुका है। ये आप लोग देखें, इसको मैंने उठा लिया है बट ये जो है नीचे भी बिल्कुल भी नहीं गिर सकता, ये काफ़ी ज़्यादा जो है स्टाइलिश है। अगर आप लोगों ने इसको फिक्स करना है तो इसके साथ साथ येलो बटन को देकर प्रेस करके आप लोगों ने इसको बैक प्रेस करना है। ये अब ये जो है एंड्रॉयड में लग सकता है। इसके साथ साथ जब आप लोग इसको उतारते हैं तो ये कुछ आपको लुक ऑफर करता है जो कि काफ़ी ज़्यादा जो है स्टाइलिश है और हर जगह पे आपको बोया की बैजिंग लगी हुई नजर आती है जो कि काफ़ी ज़्यादा जो है स्टाइलिश है। खैर अब हम लोग इसको कर लेते हैं टेस्ट। हमारे पास तो आईफोन ही है, अब हम लोग बिना डैमेज के इसको टेस्ट करते हैं और कुछ वीडियो में आप लोगों से शेयर करूंगा जो कि आज हम लोगों ने बाहर भी डिटेल से चेक किया है और कुछ हम लोग जब परचेज करने गए थे मेरे भाई छोटे बड़े और उन्होंने चेक किए थे, वो भी आप लोगों को दिखाऊंगा। आप लोगों ने अपनी राय जो कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करनी है। अब बिना डैमेज के हम भी थोड़ी बहुत टेस्ट करते हैं और फिर आप लोगों से शेयर करते हैं। इसमें साथ साथ ये आप लोग ये आपको ऑफर कर रहे हैं और इसमें साथ साथ आप लोगों ने इसको पावर ऑफ या ऑन ऑफ करना है। अगर आप लोग ज्यादा शोर में बना रहे हैं तो आप लोग इसके साथ साथ दिए गए इसकी सेटिंग को भी एडजस्ट कर सकते हैं, वो आप अपने हिसाब से करेंगे। खैर आप लोगों ने जी आप लोगों ने हम जो है ना कुछ वीडियो हम लोगों ने शूट की थी वो आप लोग ये चेक करें। सो अभी मैंने जो है वो माइक लगा लिया और अभी ये 100 मीटर का कहते हैं तो इन चलते हैं, देखते हैं उस साइड पे कितनी लंबाई हमें जो है देते हैं। आप सुन देखते जाएं और मैं देखता हूँ कि कहाँ पे जाके मेरी आवाज़ जो है ना कट होती है। बट अभी जो है मैं बाहर तो आ चुका हूँ और देखते हैं वो सामने फुटपाथ है, उधर चलते हैं, रोड पे जाके देखते हैं कि भाई इसकी कितनी ज़्यादा जो है ना लंबाई है। जहाँ पे ये वॉइस कट कर देगा समझे फिर ये इसकी इतनी लंबाई है। ये भी मुझे लगता है मैं तो शॉप से आ चुका हूँ, अभी रोड पे बिल्कुल मेन रोड, आप लोगों को शायद नजर ना आ रहा हो बट मैं इस टाइम बिल्कुल मेन रोड पे हूँ, शॉप मेरे बिल्कुल सामने है। तो अभी मैं मस्जिद डबल रोड भी देख सकता हूँ। अभी हम लोगों ने फ्रंट साइड तो आप लोगों ने देख लिया कि यहाँ तक आवाज आती है और अभी हम लोग उल्टा होकर चलते हैं, देखते हैं कि भाई इसमें सर अभी आप लोगों ने देखा कि भाई मैंने इसकी कितनी ज़्यादा ट्राई किया बट ये फाइनल हुआ है। कुछ मुझे जो समझ आई है यही हुआ है कि भाई इसको कैमरे की तरफ जब आप लोग देख के वॉइस करेंगे बातचीत करेंगे तो फिर ये हमारे सिग्नल अटैच हो सकते हैं। वैसे अगर आप आगे पीछे यहाँ लड़ाई झगड़ा या कोई और करने लगेंगे तो उसके लिए भी ठीक है, लेकिन उसके लिए थोड़ी सी रेंज आपको फिर करीब होना पड़ेगा। ये तो आप लोगों ने देख लिया है यार। अब आप लोगों ने जो है ना अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर कीजिएगा। मेरे ख्याल से तो ये बेस्ट ऑप्शन है बट आपको बताता चलूं ये प्रैंक के लिए या कहीं दूर आप जो है ना कोई मजे वाला फीचर करने के लिए ये बिल्कुल भी नहीं है। आपको बताते चलो मेरे अपना एक्सपीरियंस आपसे शेयर कर रहा हूँ। मतलब आप कहीं जो है ना आप इसको ऐसे लगाया है और आप चलते चलते कहीं तो आपका थोड़ा सा मुंह उधर हो गया है तो आपकी ये वॉइस बिल्कुल भी कैप्चर नहीं कर पाता। और अगर आप लोग कहीं दूर बैठकर मतलब किसी से बात कर रहे हैं लेकिन आपका मुंह कैमरे की तरफ है तो फिर ये जो है अच्छा है। और मेरा एक्सपीरियंस ये कहता है अगर ये मेरे लिए तो एक बेस्ट चीज़ है क्योंकि मैंने जो है गाड़ियों की बनानी होती है। बट अगर आप लोग इंटरव्यू लेना चाहते हैं, गाड़ियों की बनाना चाहते हैं, कोई डिटेल बताना चाहते हैं, कहीं बैठ कर कहीं पे भी कुछ करना चाहते हैं तो ये आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन है बोया लिंक। इसकी डिमांड आपको पाकिस्तान में लगभग मिलेगी 25,000 से आगे या उसके लगभग 25,000 30,000 इतने ही मिलेगी। सो फिर आज की वीडियो खत्म करने से पहले मैं आपको बताता चलूँ मेरा एक्सपीरियंस तो इस पे जो है प्रैंक वगैरह का बिल्कुल भी नहीं है। बाकी आप लोग देख सकते हैं, आप लोगों ने बाकी जो है हमारी वीडियोस वगैरह देख ली हैं। सो फिर आज की वीडियो खत्म करते हैं, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाजत दें। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज।